जीरो ऑयल चटपटा चाट बनाएंगे, वो भी बहुत ही टेस्टी। तो सबसे पहले हमने भिगोए हुए मटर ले लेना है, कुकर के अंदर डाल देंगे पानी के साथ। उसके बाद हमने कुछ पिसे हुए मसाले डाल देने हैं, हल्का सा हमने फूड कलर डाल देना है, थोड़ा सा जिंजर गार्लिक पेस्ट डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। थोड़े से कच्चे आलू कट करके डाल देना है और बंद करके हमने 7 सीटी लगा लेना है। हमारे जो मटर है अच्छे से गल चुके हैं। थोड़ा सा हमने आमचूर डाल देना है या आप नींबू का रस भी डाल सकते हो। अच्छे से मिक्स करेंगे। एक बर्तन में हमने छोले को निकाल लेना है। उसके बाद हमने थोड़े से पापड़ी तोड़ लेना है, बारीक कटा हुआ अनियन डाल देंगे, थोड़ा सा धनिया पत्ता, मूली और चुकंदर के लच्छे डाल देने हैं, थोड़ी सी तीखी चटनी, थोड़ी सी मीठी चटनी और लीजिए बन के तैयार है बहुत ही टेस्टी हमारा चटपटा चाट। रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर